हेलो, मैं हूं अमितोज और आज है 16 जनवरी 2022। पिछले 2 दिन से मेरे गले में खराश थी। मैं सुबह 4:30-5 बजे सैर को चला गया और उसके बाद गले में खराश होनी शुरू हो गई और गला ख़राब रहा। इस दौरान हमने डॉक्टर से कंसल्ट किया और डॉक्सीसाइक्लिन 100 mg सुबह शाम खानी शुरू कर दी। बुखार थोड़ा रहता है 100 के आसपास, 101 से नीचे, पर मैंने कल कोई पैरासीटामोल नहीं खाई, अपने आप ही बुखार ख़त्म हो गया। और परसों खाई थी एक पैरासीटामोल। अभी टेस्ट कराऊंगा मैं मंडे को, आज संडे है तो मंडे को जाएंगे, कोविड का टेस्ट करवा लेंगे। कुछ ऐसा लग नहीं रहा गंभीर, सांस वांस ठीक आ रहा है और ये लगा के चले हैं तो SpO2 96 के आसपास है, बीट्स जो है 97 है। इसी प्रकार से मैंने एक और डिवाइस भी लगाई हुई है तो उसमें ये SpO2 भी 96 दिखा रहा है और बीट्स 92 के आसपास हैं और 94। टेम्परेचर है नहीं, टेम्परेचर लगा के मैं दिखाता हूँ आपको। चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, वीडियोस को लाइक करें। इस तरह से बातचीत चलती रहेगी। ज़रा मैं एक क्लिप आपको टेम्परेचर का मेजर करके फिर बताता हूँ क्या आ रहा है। टेम्परेचर है 98.8 जो कि ठीक ठाक है डिजिटल के ऊपर। एनालॉग भी देख लेते हैं। एनालॉग पे भी लगभग 99 के फ़ारेनहाइट के पास टेम्परेचर आ रहा है, 99 का बुखार है। और अपनी फीलिंग कैसी है? फीलिंग ये है कि अनईजीनेस नहीं है टेम्परेचर के कारण, तो मैं इसको कोई गंभीर टेम्परेचर मान नहीं रहा, है भी नहीं। और देखिए क्या होता है, कल टेस्ट कराएंगे, पता चलेगा। फुटबॉल कैसे खेला जाता है घर के अंदर, बताओ तो। पहले हम जगलिंग करते हैं, फिर शूट मारते हैं थोड़ी। अच्छा ठीक है, तो दीवार से कैसे प्रैक्टिस होती है? ऐसे। वाह, कमाल हो गया। थैंक यू। एक्सीलेंट आरव। आज भैया धूप थोड़ी सी निकली है और लोगों ने कपड़े सूखने डाले हैं बाहर इसी उम्मीद में। और सूर्य देवता को नमस्कार। ये पेड़ों की कटाई नहीं कर रहे हैं हमारी सोसाइटी वाले और घर में मास्क डाल के घूमना पड़ रहा है। थोड़ा ऊपर से काट दें तो धूप अच्छी आएगी। चलिए, थोड़ी बहुत धूप है आज, 2 दिन पहले तो बिल्कुल नहीं निकली थी। आज 16 जनवरी है 2022, थोड़ी धूप अच्छी है। नोएडा में 13 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर चल रहा है। 13 डिग्री का टेम्परेचर है, 1:30 बजे का, 1-1:30 बजे का। तो खाना बन गया है, बाहर धूप में बैठ के खाते हैं। तो आज थोड़ा टेम्परेचर में राहत है हल्की, शुक्र है कनाडा नहीं है। -8-10 का टेम्परेचर, या रशिया ओमाइकॉन -30-40 का टेम्परेचर। तो उस तरह से तो ब्लेस्ड हैं यहाँ के लोग। आज बना है मेथी आलू और काले चने, और साथ में है गुजराती मेथी खाखरा, चावल और गाजर का हलवा और कश्मीरी कावा। बाद में पियेंगे गर्म करके, अभी तो ठंडा हो जाएगा। जो है वो खा लेते हैं फटाफट। घर में भी मास्क लगा के रहना पड़ रहा है। और ये गर्म कावा है, इसमें दालचीनी, लौंग सब डला हुआ है, केसर, और ये खजूर है। तो ये हेल्दी है। खाना खाने के बाद हल्का सा आधा कप। जुकाम भी लगा हुआ भैया। तो कावा है गरम गरम, इसमें से भाप निकल रही है। इसको हिला के, खजूर है इसमें, सिप सिप करके 1-2। ये उत्तर प्रदेश सरकार की दवाई है, बी कॉम्प्लेक्स
सेहत केंद्र कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जो 82 का है बंगेल में, वहाँ से ली है। मैं नोएडा में रहता हूँ। तो 1 रुपया पर्ची है, बाकी दवाई फ्री है। हल्का फुल्का सर्दी जुकाम के लिए है ना। बी कम्प्लेक्स दिया है। ये डॉक्सीसाइक्लिन है 100 mg सुबह शाम, उत्तर प्रदेश सरकार की। ये विटामिन सी दी है। स्कॉर्बिक एसिड, अरे भैया और ये मैं प्रिकॉशनरी लाया था, उन्होंने दी थी एजिथ्रोमाइसिन। अगर ज़्यादा बिगड़े सिम्टम्स, तो अभी हालात तो बिगड़े नहीं हैं, तो नॉर्मली डॉक्सीसाइक्लिन से ही काम चल रहा है। तो ये सब दवाई फ्री में है। एक विटामिन डी की भी दी उन्होंने। ये है नेबुलाइज़र, जिसकी ज़रूरत अभी तक तो पड़ी नहीं है, पर हमने इसको निकाल के सेट कर लिया है। अगर थोड़ी कष्ट रहा या दिक्कत आई तो ये इसकी पाइप साफ़ करने के लिए IPA है, जो कि सैनिटाइज़र भी होता है। ये केमिकल वालों से मिल जाता है, लगभग 100-125 रुपये लीटर आता है। 100%, 99% के आसपास होता है। और ये एक छोटा सा ऑक्सीजन है। ये मैंने 4-5 बार इसका पफ लिया था रात में सोने से पहले, थोड़ा टाइम लेकर, क्योंकि रात में पता नहीं चलता है ना, तो डर के मारे ही किया। पर अभी कुछ ऐसा कष्ट नहीं है, ज़रूरत नहीं पड़ी है इसकी भी। ये है नेबुलाइज़र में डलने वाली दवा डुओलिन 3। ये इप्रोट्रियम ब्रोमाइड और लीवोसाल्बुटामोल उसके मिश्रण से बनी है। एक आंतड़ों को खोलता है और दूसरा जो सांस की नली है उसको सिकुड़ने से बचाता है। सो 2 दवाएं हैं इसमें। और ऊपर वाली जो है ये है फुराकोट। 2 दवाइयों का मिश्रण है। एक है फॉर्मिट्रॉल फ्यूमारेट और दूसरी है बुडेसोनाइड। ये कोट इसके आगे लगा हुआ है, तो ये कोर्टिकोस्टेरॉइड में आती है, माइल्ड में, तो इसकी भी ज़रूरत तो नहीं पड़ी अभी तक। अगर छाती में सांस फूले और कुछ सांस लेने में दिक्कत हो तो ये दवाएं डॉक्टर से पूछ के लेनी चाहिए, पर हमने एहतियात के तौर पर रखी हुई हैं। तो ये तजर्बा भी जो पिछली बार कोविड होने से हुआ था वो इस प्रकार से साथ देता है। ये हमारा समझ लीजिए, अगर बायो वारफेयर है तो इन सब चीज़ों की समझ हमारी जो है वो असला है। और ये नेबुलाइज़र वगैरह, और अगर कोई हो सके तो ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर वगैरह हमारी बंदूकें और तोप खाना है। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू।